हम अकेले ही नहीं हैं यहाँ जो भटक रहे हैं अपने मंजिल को पाने की तलाश में। हम अकेले ही नहीं हैं यहाँ जो भटक रहे हैं अपने मंजिल को पाने की तलाश में। अपने चारों ओर नज़र घुमाया तो पाया हम जैसे राह के मुसाफिर और भी हैं यहाँ। तो मैं कहती हूँ कि लिखूँगी तो बहुत कुछ कह जाऊँगी, लिखूँगी तो बहुत कुछ कह जाऊँगी। अभी चुप हूँ, थोड़ा तो लिहाज कर लो। एक और है कि उदासी जो पढ़ लो कभी आँखों में मेरी, उदासी जो पढ़ लो कभी आँखों में मेरी, समझ आ जाएगी सारी हकीकत मेरी। मैं यूं ही नहीं लेकर चलती तेरी तस्वीर अपने साथ, मैं यूं ही नहीं लेकर चलती तेरी तस्वीर अपने साथ, कुछ तो पढ़ लो कभी आँखों में मेरी। तो कोई हारा है दिल से तो किसी को किस्मत ने हरा दिया, कोई हारा है दिल से तो किसी को किस्मत ने हरा दिया, कोई लड़ रहा हालातों से तो किसी को हकीकत ने डरा दिया। यहाँ तो हर कोई उलझा है ज़िंदगी की जंग में, यहाँ तो हर कोई उलझा है अपनी ज़िंदगी की जंग में, कोई हार रहा सपनों की हार से तो किसी को अपनों ने ही हरा दिया। तो कहते हैं ना कि औरत होना आसान नहीं है, बहुत सारे ताने झेलने पड़ते हैं। बाहर निकलो तो बहुत कुछ झेलना होता है, बाहर नौकरी करना भी आसान नहीं होता है। कहते तो हैं कि लड़कियां जो है आगे बढ़ रही हैं, पर ये क्या सच में मुमकिन है? क्या ये सच में सच बात है? मुझे नहीं लगता। तो इस पर लिखा है कि जब चरित्रहीन कहकर औरत को बिना वजह इज्जत की तराजू में तोला जाता है, यही चरित्रहीनता अगर मर्द करे तो उसे ये पुरुष है कहकर इज्जत के साथ समाज में स्वीकार किया जाता है। कोई इसका सौंदर्य से तोल मोल करता है तो कोई उसे जिम्मेदारियों की जंजीरों में जकड़ देता है। कोई टिप्पणी करता है भरे बाज़ारों में तो कोई गलत निगाहों से उसके उभरे तन को अपनी गंदी नेहत से निहार देता है। घर से बाहर नौकरी करे तब भी तानों की बौछार कहाँ कम आई है। आज भी बदलते इस परिवेश में कहाँ औरत की ब्यादा किसी को समझ आई है। क्या औरत एक गुनाह है? क्या औरत एक गुनाह है? ये सवाल का जवाब आज भी औरतें ढूंढा करती हैं। दिल में छुपे हो लाख सवाल मगर समाज के सवालों से अंदर ही अंदर घुटा करती हैं। ना ही अब वो बातें रहीं, ना ही अब वो बातें रहीं, ना ही अब वो यादें रहीं, ना मैं रही ना तुम रहे। कुछ इस तरह से बीत रहे हैं हिज्र के वो आखिरी दिन, कुछ इस तरह से बीत रहे हैं हिज्र के वो आखिरी दिन, ना बेवफा तुम रहे ना मुजरिम हम रहे। धन्यवाद।